बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अदनान खानपुर बैपोर से मुहातिब। अल्लाह से उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज हम एक वीडियो बनाएंगे जो ग्लाक पिस्टलों के बारे में। जो ग्लाक 17 है, जो ग्लाक 17 में जितने मॉडल आते हैं, जो स्पोर्ट मॉडल आते हैं, जो 4 जनरेशन, जो 5 जनरेशन, वही जो 3-4 मॉडल है वो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे और इंशाल्लाह आप लोग दिखाते हैं जो नए रेट के साथ और जो मेड इन यूएसए। आइए देखे, हमारे साथ रहिए। अच्छा जी, ये ग्लाक 17 जो पिस्टल है ये 5 जनरेशन है, ये न्यू मॉडल है, मेड इन यूएसए है, 17 शॉट है। कंपनी से 2 मैगजीन इसके साथ आते हैं, ये ग्रिप शिपे भी इसके साथ आते हैं। ग्लाक एक ऐसा कंपनी है क्योंकि ये टॉप 10 कंपनियों में से है। ये कुछ मुल्कों की मिलिट्री भी इस्तेमाल करते हैं और खूबसूरत पिस्टल है, जिसने इस्तेमाल किए उसको रिजल्ट भी अच्छा देता है। तो ये भाई आप लोगों के साथ नए रेट के साथ शेयर करते हैं। 4,35,000 रुपये पर 5 जनरेशन मेड इन यूएसए, बिल्कुल पेन पैक डब्बा बंद। ये अल्हम्दुलिल्लाह 5 पीस होंगे, तो इसलिए साफ क्लियर बताते हैं क्योंकि रेट है ऊपर नीचे जाते हैं। ये 10-12 दिन का रेट है भाई। अच्छा जी, फिर आते हैं 4 जनरेशन, जो ये भी ग्लाक 17 है, मेड इन यूएसए। अक्सर दोस्त कहते हैं कि यार 4 जनरेशन मिल जाएगा, तो ये भी अल्हम्दुलिल्लाह 4 जनरेशन में भी ये इसमें भी 4 पीस है और ये भी 17 शॉट है। लेकिन ये जनरेशन उससे, ये भी 17 शॉट है, ये भी मेड इन यूएसए है। ये भी 2 मैगजीन के साथ, 2 मैगजीन के साथ आते हैं। पिन पैक है, अक्सर मार्केट में 4 जनरेशन इस्तेमाल में मिल जाते हैं। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह पिन पैक डब्बा बंद पिस्टल है। तो ये आप लोगों को मिलेगा 3,75,000 रुपये पर। जो हजरात इसका शौकीन है, 3,75,000 रुपये पर उसको ये ग्लाक 17 4 जनरेशन मिलेगा। और जो 4 जनरेशन का शौकीन है तो ये भी अल्हम्दुलिल्लाह अवेलेबल है। अच्छा जी, फिर आते हैं इसके साथ, ये देखो ग्रिपे और किताब वगैरह सारा सामान इसके साथ अवेलेबल, बिल्कुल फ्रेश पीस है, अन फायर है। अच्छा जी, फिर आते हैं जो इसमें ग्लाक 17 जो स्पोर्ट मॉडल है। ये देखो ग्लाक 17, ये भी 4 जनरेशन है, मेड इन यूएसए है, लेकिन ये स्पोर्ट मॉडल है जिसको ग्लाक 17 सी कहते हैं। अक्सर दोस्त कहते हैं कि भाई इसमें स्पोर्ट मॉडल मिल जाएगा, तो ये भी अल्हम्दुलिल्लाह भाई 3 पीस अवेलेबल है। ये 17 में है, स्पोर्ट मॉडल है। जो स्पोर्ट मॉडल का शौकीन है तो ये हंटिंग शूटिंग रेंज और मुकाबले के लिए आप वो शूटिंग रेंज मुकाबले में आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हो। ये भी 17 शॉट है, 17 शॉट मैगजीन इसके साथ 2 कंपनी से आता है। वही फ्रेश पीस है, डब्बा बंद है। ये भी अल्हम्दुलिल्लाह अवेलेबल है। ये जिसको चाहिए ये आप लोगों को मिलेगा 4 लाख रुपए पर। ग्लाक 17 सी जो स्पोर्ट मॉडल है और जो बैरल में सुराख होते हैं, जो शोला और लंबा इससे निकलता है, तो आपको अच्छा रिजल्ट देता है। उसके साथ झटका वगैरह भी कंट्रोल हो जाता है। तो ये भी अल्हम्दुलिल्लाह अवेलेबल है। तो ये भाई आप लोगों को मिलेगा 4 लाख रुपए पर। और ये भी पेन पैक है, फ्रेश पीस है। जो हजरात ग्लाक के शौकीन है तो इंशाल्लाह जब आएगा और पिस्टल देखेगा, डब्बे से अपने हाथ से खोलेगा और इंशाल्लाह मुतमईन होगा। और मेड इन यूएसए के बारे में, ये ग्लाक के बारे में वीडियो था। इसमें हमने ऑलरेडी 5 जनरेशन 17, 4 जनरेशन 17 और ग्लाक 17 सी जो स्पोर्ट मॉडल है, जो बैरल में सुराख होते हैं, वो तीनों आप लोगों को दिखा दिए। तो ये ग्लाक के बारे में रिव्यू था। और इंशाल्लाह इस तरह और नए नए जब सामान आता है तो इंशाल्लाह आप लोगों के साथ वीडियो भी शेयर करेंगे और इंशाल्लाह रेट भी शेयर करेंगे। और इस तरह इंशाल्लाह और वीडियो भी बनाएंगे। तब तक हमारे साथ रहिए। वस्सलाम।